तो इस वीडियो में ना मैं आपको बताऊंगा, अगर आपकी इनकमिंग कॉल साउंड नहीं आती, अगर कोई भी कॉल करता है तो इनकमिंग कॉल का जो साउंड है वो प्ले नहीं होता है, रिंगटोन प्ले नहीं होती है। तो इस वीडियो में ना मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप इस प्रॉब्लम को जो है सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए ना आपको क्या करना होगा, सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल के सेटिंग में चले जाना है। और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, साउंड एंड वाइब्रेशन। तो इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ना आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, डू नॉट डिस्टर्ब। तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो अगर आपका ये डू नॉट डिस्टर्ब जो है इनेबल है तो आपको क्या करना है, आपको इसे ऑफ कर देना है। ये कर देना है। उसके बाद अब आपको यहाँ से बैक आना है। और बैक आने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको जाना है रिंगटोन में। आपको देखना है कि कोई रिंगटोन सेट है या नहीं है। हो सकता है कि आपकी रिंगटोन कोई सेट ना हो, तो इसके लिए आपको रिंगटोन को सेट करना होगा। तो यहाँ पे ना मैं देख लेता हूँ। तो रिंगटोन पे हम जाएंगे। तो मेरी ऑलरेडी यहाँ पे सेट है, अगर नहीं है आपकी सेट तो आपको सेट कर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद अब आपको देखना है रिंगटोन, ये कहीं आपका बंद तो नहीं है। अगर बंद है तो आपको इसे फुल कर देना है। जैसे आप ये कर देते हैं, अभी मैंने बंद कर दिया क्योंकि म्यूजिक लगा हुआ है। अगर म्यूजिक प्ले हुआ तो मतलब कॉपीराइट आ सकती है मेरी वीडियो पे। तो आपको इसे फुल कर देना है। फुल करने के बाद आपकी जो प्रॉब्लम है वो ठीक हो जाएगी। तो आई होप आपको ये जो वीडियो है वो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। और इस चैनल पे अगर आप पहली बार आए हुए हैं तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए।